बहुत ही दुखद की बात है जिस तरह से मौसम ने अपनी करवट बदली है। बहुत से किसान साथियों का हर एक फसल के अंदर काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो चुका है या फिर नुकसान अभी तक स्टार्ट है, यानी कि मौसम साफ़ हुआ नहीं है। ज़्यादा नुकसान गेहूं की फसल को हुआ है क्योंकि गेहूं की जो फसल है इसको ज़्यादा मात्रा के अंदर लगाया जाता है। ये जो आप वीडियो देख रहे हो किसान साथियों, ये मेरे अपने खेत की है। किसान साथियों, गेहूं वाले किसानों को खास करके मैं बताने वाला हूं कि जिन खेतों के अंदर पानी खड़ा हो चुका है, अगर पानी ज़्यादा देर तक खड़ा रहा या ज़्यादा दिनों तक खड़ा रहा तो जो गेहूं के पत्ते हैं वो ऊपर से जलना स्टार्ट हो जाएंगे और जो जड़ें हैं वो गलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर ऐसा ना हो तो समय रहते हुए आपको मैं एक दवा बताने वाला हूं, आप उसका छिड़काव कर दीजिए ताकि आपका जो नुकसान है वो ना हो। किसान साथियों, आप यूज़ करें एमवे कंपनी की एप्सा नाम से एक प्रोडक्ट आता है, उसकी आपको मात्रा लेनी है 500 ml। इसको पहले आप मिट्टी में मिला लें और इसके साथ में आप प्रयोग करें सल्फ़र दानेदार 4 से लेके 5 किलोग्राम। इन दोनों को मिट्टी में मिला के आपको छिड़काव करना है ताकि आपका जो पानी है वो सूख जाए और जो सल्फ़र है वो एक तो फर्टिलाइज़र का काम करेगी और दूसरा अपना जो फंगीसाइड है उसका काम करेगी ताकि आपकी जो जड़ें हैं वो गले ना। किसान साथियों, मैं आपको बता दूं, जो आपको सल्फ़र लेनी है वो दानेदार लेनी है। अगर आपने पाउडर का प्रयोग किया तो जो गेहूं के पत्ते हैं उनके ऊपर वो पाउडर वाली सल्फ़र जम जाएगी, जिसके कारण जो पत्ते हैं वो जल सकते हैं। इसलिए सल्फ़र आपको दानेदार ही लेनी है। किसान साथियों, मैंने इसका प्रयोग अपने खेत में किया है, मेरे को रिजल्ट इसका अच्छा लगा, इसलिए सोचा कि आपको क्यों ना ये बात शेयर की जाए। अगर बाकी किसी भी किसान साथी को किसी और कंपनी के प्रोडक्ट के ऊपर भरोसा है तो वो डाल सकता है, क्योंकि पर्सनली मेरा एमवे कंपनी से कोई वो है नहीं। उम्मीद करता हूँ किसान साथियों, दी हुई जानकारी आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। अगर इससे रिलेटेड कुछ और भी पूछना हो तो कमेंट कर सकता है। धन्यवाद।